तो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। और आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं अमेज़ॉन एलेक्सा एको डॉट थर्ड जनरेशन का। जैसे कि देख सकते हैं आप, यहाँ पे दो एलेक्साज हैं। तो एक मेरे दोस्त का है और एक मेरा है, जो कि हमने साथ में ख़रीदा था। तो फिर उसने मेरे को ऐसे ही बोल दिया कि अगर तू अपना बना रहा है तो मेरा भी बना दे। सो जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये दो हैं एलेक्सास। तो हम ये अनबॉक्स करते हैं को। जैसा कि देख सकते हैं आप, जो बॉक्स पैकेजिंग है, तो बॉक्स पैकेजिंग बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम आपको फील होगा। और जैसा कि आप देख सकते हैं, इसको एक ओपन कर देते हैं। ये रहा फर्स्ट अमेज़ॉन हमारा एको। इसको ऑलरेडी हमने अनबॉक्स कर चुका है। तो फिर ये है रहा हमारा सेकंड एको डिवाइस। इसका बॉक्स पैकेजिंग भी देख लेते हैं हम। ये एज़ यूजुअल पेपर वर्क्स जो होते हैं। और ये रहा हमारा इसका एडेप्टर, और कुछ नहीं। बॉक्स पैकेजिंग काफ़ी प्रीमियम है, जो कि आपको प्रीमियम फील देगा। इसको हम रखते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं दोनों अमेज़ॉन एलेक्सास को। हम अब आपको इसको कनेक्ट करके दिखाते हैं और इसका साउंड क्वालिटी सुनाते हैं कैसा है। और मैं आपको दिखाना भूल गया, ये है, इसके साथ मिलता है विप्रो का गार्नेट, जो कि स्मार्ट बल्ब है। ये रहा, ये भी वाईफाई एनेबल्ड है। इसको आप वाईफाई से कनेक्ट करके अमेज़ॉन से चला सकते हैं। तो इसको रखते हैं साइड में। और अब हम आते हैं एलेक्सा के साउंड क्वालिटी पे। और इसके बिल्ड क्वालिटी तो लाजवाब है। जैसे कि आप जानते हैं, अमेज़ॉन के जो प्रोडक्ट्स हैं वो काफ़ी अच्छे स्मार्ट स्पीकर बनाते हैं। लेट्स टॉक अबाउट साउंड क्वालिटी नाउ। जैसा कि आप देख सकते हैं, हमने एलेक्सा को सेटअप कर लिया है कम्प्लीटली। और अब हम इसके साथ कुछ वार्तालाप करेंगे। मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ ताकि आप इसको अच्छे से देख सकें। और अब एलेक्सा वॉल्यूम 5। एलेक्सा प्ले ए हिंदी सॉन्ग। Hindi from Hungama Music. एलेक्सा वॉल्यूम 10। एलेक्सा पॉज। और ये वॉइस रिकग्नाइजेशन बटन है। और अगर आप चाहते हैं कि आप एलेक्सा बोले तो ये कमांड ना सुने, तो आप इसको दबा के इसको बंद भी कर सकते हैं। जैसे कि मैंने अभी बंद कर दिया है। इसको ऑन भी कर सकते हैं अब यहाँ इसको प्रेस करके। मैं इसको दोबारा कमांड्स दूंगा। एलेक्सा प्ले इंग्लिश सॉन्ग। English from Hungama Music. एलेक्सा की कहानी। आई लाइक दैट दिस इज़ द वन
of the best smart speaker out there in the price segment, and you can go check the link below in the description for the current pricing. And the price of this product is very fluctuating. So I hope you like the video, and if you like the video, go check out the other videos and subscribe the channel if you want. So thank you.